12 दिन मैं यहाँ पे रहा अपने खांसी और शुगर के ट्रीटमेंट के लिए। मेरी खांसी में अब बहुत आराम है, शुगर कंट्रोल हो गई है। शिक्षा और राशन प्रणाली, इसमें क्या क्या सुधार करने हैं, इसके ऊपर काफ़ी मैंने सोचा है। बीच बीच में मनीष से भी बातचीत होती रही और मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ वापस दिल्ली जाके फिर से दिल्ली के लोगों की सेवा करनी है, फिर से काम पे लगना है।